आप देख रहे होंगे कि मैं क्या कर रही हूँ। तो ये जॉइंट से जो क्रैकिंग और पॉपिंग साउंड आता है वो आप लोग को भी करते होगे, आप लोग भी ऐसे निकालते होगे, तो आपको रिलीफ मिलता होगा, इससे बहुत आराम लगता होगा। तो जी हाँ, आज मेरा वीडियो का टॉपिक यही है जिसमें कि मैं बताऊंगी कि जॉइंट से जो क्रैकिंग एंड पॉपिंग साउंड आता है, क्या वो नुकसान देता है, क्या वो अच्छा है, और उसका क्या मिसकंसेप्शन है जो लोगों के माइंड में डला हुआ है कि ये क्रैकिंग साउंड हमारे जो आते हैं जॉइंट से वो क्या सही फायदेमंद है या उससे नुकसान भी होता है। तो आइए हम देखते हैं इस वीडियो में पे बात करेंगे अपने इसी टॉपिक पे कि क्या क्रैकिंग साउंड एंड पॉपिंग साउंड जॉइंट्स में जो होता है वो क्या सही है, या हम उसे गलत सोचते हैं कि कुछ गलत तो नहीं हो रहा, हमारे जॉइंट्स में से आवाज़ आ रहा है तो वो क्यों आ रहा है। तो हम इसी टॉपिक पे बात करेंगे। तो अब हम चलते हैं हमारे पहले क्वेश्चन की तरफ। आपने कई दफ़ा लोगों को देखा होगा कि कई लोगों की आदत है वो ऐसे यूं यूं करते रहेंगे, वो बोलते हैं कि हमारे हाथों में रिलीफ मिलता है। तो मैं पहले क्वेश्चन पे चलती हूँ कि ये क्या है, पॉपिंग एंड क्रैकिंग साउंड क्यों होता है। पहले मैं यही बताऊंगी आप लोग को। उसमें जो जॉइंट होता है, जॉइंट के ऊपर कैप्सूल होता है। अब कैप्सूल कवर्ड है, अटैच्ड है उससे, उस कैप्सूल के अंदर में साइनोविल फ्लूइड होता है। उस साइनोविल फ्लूइड में आप बबल्स जो होते हैं, बबल्स फॉर्मेशन होती है। बबल्स जो कैसे बनता है, बबल्स उसके अंदर गैसेस होते हैं। साइनोविल फ्लूइड में गैसेस आर मेड अप ऑफ गैसेस, जो फिल्ड स्पेसेस होते हैं उसके अंदर में, वो गैसेस आर मेड अप ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड, ऑक्सीजन एंड नाइट्रोजन। और इससे क्या होता है कि जब आप स्ट्रेच करते हो अपने लिगामेंट को, अपने बोन को, वो कटके और पटाखे की जो आवाज़ आती है उस समय, जब साइनोविल फ्लूइड से वो निकलता है गैसेस, उसके बाद वो पॉपिंग साउंड कैसे आता है, जब वो फ्लूइड बर्स्ट होता है, वो गैसेस बर्स्ट होते हैं, तब वो साउंड आता है आपको पॉपिंग एंड क्रैकिंग साउंड, तब पटाखे बजते हैं। तो ये जो गैसेस निकलते हैं, गैसेस निकलने के कारण से ही वो क्रैकिंग एंड पॉपिंग साउंड निकलता है। और गैसेस, फिर से मैं दोहरा रही हूँ, वो दे आर मेड अप ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड, ऑक्सीजन एंड नाइट्रोजन। ये तीन चीज़ों से बना होता है। वो साइनोविल फ्लूइड में पहले से प्रेजेंट होते हैं, जब खींचते हैं तो वो बर्स्ट हो जाते हैं। तो अब मेरे से कई लोग पूछ रहे हैं कि क्या ये क्रैकिंग एंड पॉपिंग साउंड सेफ है या नहीं। तो ये डिपेंड करता है। ये सेफ तब है जब या तो उनको पेन फ्री है, या रेडनेस नहीं है, और या स्वेलिंग नहीं है, या उसको जब क्रैकिंग और पॉपिंग साउंड निकालते हैं तब आपके वो हीट नहीं निकल रहा है उस बोन से। तो अगर ये चीज़ है तो नेचुरल फिनोमिनन है, इससे कोई दिक्कत नहीं है। नेचुरली लोगों की आदत होती है करने की। तो अगर ये पेन फ्री है तो फिर कोई दिक्कत नहीं है। हाँ, जब अगर यही चीज़ करने पे आपको पेन लगे तो ये एक पैथोलॉजिकल रीज़न भी उसके बिना हो सकता है, और उस पे ज़रा ध्यान दें और अपनी ट्रीटमेंट कराएं। पर देखा जाए तो लोग क्या करते हैं, अपने लिगामेंट्स को ओवर स्ट्रेच कर देते हैं। वो इतना स्ट्रेच कर देते हैं कि वो लूज हो जाता है लिगामेंट। बेसिकली लिगामेंट का जो काम है, एक बोन को दूसरे बोन से जोड़ने का काम। जब लिगामेंट ही लूज हो गया है तो बोन आपस में टकराएंगे, उसके पीसेस आपस में टकराएंगे। उससे क्या होगा, फिर पॉपिंग और क्रैकिंग साउंड निकलता ज़रूर है, बट वो गलत है, वो नहीं निकलना चाहिए, वो गलत है। तो वो चीज़ जो हो रहा है क्रैकिंग एंड पॉपिंग साउंड, वो गलत है। बट नेचुरल फिनोमिनन, जिनकी आदत है, निकल रहा है, पेन फ्री है, वो ठीक है। ज़्यादा खींच देने से, ओवर यूज एंड ओवर स्ट्रेचिंग कैन लीड टू पैथोलॉजिकल रीज़न हो जाएगा उसके पीछे। फिर आपके दिक्कत हो सकती है वो क्रैकिंग एंड पॉपिंग साउंड। मेरे पास पेशेंट आते हैं, वो कहते हैं कि हमारे को है ना, इसको करने से क्रैकिंग और पॉपिंग साउंड जब निकलता है, पटाखे बजते हैं अपने जॉइंट से, तो उन्हें रिलीफ मिलता है, उन्हें आराम मिलता है। तो जबकि मैंने बताया, दोबारा से मैं बता रही हूँ कि क्यों रिलीफ मिलता है। जो साइनोविल फ्लूइड प्रेजेंट होता है कैप्सूल के ऊपर, कैप्सूल के बिटवीन में, वो रिलीज होता है, वो गैसेस फिल्ड स्पेसेस में बबल क्रिएट करके बर्स्ट करता है। वो जब बर्स्ट करेगा तो उसमें जो गैसेस होंगे, ऑक्सीजन, कार्बन डाइऑक्साइड, नाइट्रोजन, वो बर्स्ट करने के बाद ही उनको रिलीफ मिलता है। वो प्रेशर रिलीज होता है। प्रेशर रिलीज होने के कारण से दे फील रिलीफ, उन्हें आराम मिलता है। बट हर बार क्रैकिंग और पॉपिंग साउंड निकलना एक सही भी नहीं होता।
इसके पीछे कुछ जॉइंट्स पे पैथोलॉजी भी होती है। फॉर एग्जांपल देखें हम नी जॉइंट पे, नी जॉइंट जो है पटेला देखते हैं। पटेला पे आप कितने जनरेशन ऑफ पीपल हैं, हमारे ओल्ड एज जनरेशन है, मिडिल एज हैं, जिनके नी पेन शुरू हो जाता है, वो भी कंप्लेन करते हैं कि हमारे नी जॉइंट से ये साउंड आता है क्रैकिंग सा। तो वो नॉर्मल नहीं है, उसके पीछे पैथोलॉजी है। क्या है उसमें, क्या होता है, मसल इम्बैलेंस हो जाता है। फीमर से अटैच होता है पटेला, तो वो अगर इम्बैलेंस हो जाए पटेला, मसल इम्बैलेंस क्या है, तो जब वो बोन आपस में उस समय टकरा रहे हैं तो ज़्यादा फ्रिक्शन क्रिएट हो जाता है। उस फ्रिक्शन के कारण से डीजनरेशन टेक्स प्लेस, डीजनरेशन हो जाता है बोन्स में। बोन्स में अगर डीजनरेशन होना शुरू हो जाएगा तो वो उसके कारण क्रैकिंग और पॉपिंग साउंड आता ज़रूर है, बट वो रबिंग जितना होगा वो साउंड आएगा, तो वो गलत है। तो वो उस चीज़ के लिए आपको अपने डॉक्टर को सलाह करें, आप अपने नियरेस्ट फिजियो के पास कंसल्ट करें, एक्सरे करवाएं, एमआरआई करवाएं, टेस्ट करवाएं क्यों साउंड आ रहा है, और अगर वो पेनफुल है तो, अगर पेन फ्री है फिर भी आप एक्सरे करवा सकते हैं, बट अगर पेनफुल है तो प्लीज़ आप विजिट करें और ट्रीटमेंट कराने की कोशिश करें, क्योंकि ये क्रैकिंग और पॉपिंग साउंड नी में कभी कभी दिक्कत भी क्रिएट कर सकता है, कभी कभी नहीं भी कर सकता है। तो आई होप आप लोग को ये वीडियो मेरा पसंद आया होगा। तो आप इस वीडियो को उन लोगों में शेयर करें जिनकी आदत है, जो आप लोग देख पा रहे हैं, देखा होगा आपने, जिनकी आदत है पटाखे निकालने की घुटनों में से या गर्दन में से या अपनी उंगलियों से, या सुबह उठ के वो निकालते हैं, उनको आराम मिलता है, उन लोग के ग्रुप्स में आप शेयर करें ये वीडियो, ज़्यादा से ज़्यादा अपने ग्रुप्स में, अपने फैमिली में, रिलेटिव्स में शेयर करें। प्लीज़ लाइक करें एंड कमेंट करें एंड सब्सक्राइब टू माय चैनल। थैंक यू।